इसका मालिक बीमारी की वजह से डस्टबिन में फेंक जाता है। वहीं एक लड़की इसको तड़पते देखकर इसे डॉक्टर के पास ले जाती है। वहीं इसे पता चलता है कि इसको कैंसर है और इसके पास कुछ ही दिन बचे हैं। ये लड़की इस कबूतर को घर ले आती है, इसको अच्छा खाना देती है और हर तरह से इसकी देखभाल करती है। देखते ही देखते वो ठीक होने लगता है, लेकिन लड़की को पता था कि एक असली कबूतर की पहचान उसकी उड़ान से ही होती है। फिर वो दिन रात लगाकर उसे उड़ना सिखाती है और धीरे धीरे वो उड़ने के साथ साथ बोलना भी शुरू कर देता है, मानो कि उसको नई जिंदगी मिल गई हो। लेकिन इस लड़की को एक भी लाइक नहीं मिलता।